अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर। आज का जो प्रोग्राम और वीडियो है ये नज़ला ज़ुकाम खांसी बुखार यानी कोल्ड कफ़ फीवर और फ्लू के बारे में है। इसमें मैं आज आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा। जैसे जैसे सर्दी की शिद्दत बढ़ती है उसी तरह ये मर्ज़ भी बढ़ना शुरू हो जाता है और हर उम्र के लोगों को डिस्टर्ब करता है। बच्चों को भी ये बहुत ज़्यादा देखने में आता है इस मौसम में। बड़ों में, बूढ़ों में, जवानों में, बच्चों में, ख़वातीन में और मर्दों में तमाम किस्म के लोगों को ये मुतासर करता है। कोल्ड कफ़ फ्लू एंड फीवर जो है ये सर्दी जिस तरह बढ़ती है उसी तरह से ये मर्ज़ भी बहुत ज़्यादा फैलता है और हर उम्र के लोगों को मुतासर करता है। होम्योपैथिक में इसके बहुत ही ज़बरदस्त अद्वियात हैं और जिसे इस्तेमाल करने से फ़ौरी तौर पर नज़ला ज़ुकाम खांसी और बुखार से आप निजात हासिल कर सकते हैं। और जो इरिटेशन इसकी वजह से होती है और बार बार छींकें आती हैं और नज़ला नाक बहता है बहुत शिद्दत के साथ और साफ़ कर कर के नाक सुरख हो जाता है और छींकें मार मार के बुरा हाल हो जाता है, या फिर नज़ला ठीक होने के बाद खांसी का जो दौरानिया टाइम है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है और खांसी जो है वो ठीक नहीं होती। उसमें मैं आपको आज 30 पोटेंसी में भी मेडिसिन बताऊंगा, मदर टिंचर में भी बताऊंगा। आप दोनों भी इस्तेमाल कर सकते हैं इकट्ठे, या आप कोई सा एक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं, सर्दी लग जाने की वजह से जो नाक बहना शुरू होता है और सर्दी के मौसम में ख़ासकर जब नज़ला हो जाता है और नाक बहुत बहता है तो उसमें जो है कैम्फर मदर टिंचर आप शुरू में दे सकते हैं। कैम्फर मदर टिंचर इसके आपने 10 कतरे सुबह, 10 दोपहर और 10 शाम में आप देंगे 2 घूंट पानी में मिला के, तो इंशाअल्लाह ताला जो सर्दी लगने की वजह से नाक का बहना है ये ठीक हो जाएगा। अगर आपको बहुत ज़्यादा छींकें भी आ रही हैं और साथ में नाक भी बह रहा है और उसके साथ खांसी भी शुरू हो गई है तो फिर आप जो है ओसिमम कैन मदर टिंचर जो है ये दे देंगे। जब आप देखें कि सिर्फ अगर नाक बह रही है सर्दी की वजह से तो कैम्फर मदर टिंचर दे दें। सुबह दोपहर शाम 10-10 कतरे 2 घूंट पानी में मिला के ताज़ा पानी में दे दें। और अगर आप देखें कि इसके साथ साथ खांसी भी शुरू हो गई है और नाक बहने के साथ साथ खांसी का भी अटैक होना शुरू हो गया, बार बार खांसी आ रही मरीज़ को, तो फिर आप ओसिमम कैन जो है ये भी मदर टिंचर आप उसको दे दें 10 कतरे सुबह, 10 दोपहर, 10 शाम में, तो इंशाअल्लाह ताला इससे नाक बहना, नज़ला, खांसी ये ठीक हो जाएगा। और अगर इसमें आप समझते हैं कि मरीज़ को नज़ला भी है, खांसी भी है और छींकें भी आ रही हैं और बुखार भी हो गया है, तो फिर आप उसके साथ जो है जस्टिशिया 30 पोटेंसी में और नेट्रोम्यूर 30 पोटेंसी में, इन दोनों को आपस में मिलाकर दिन में 3 दफ़ा इसके भी 10 कतरे सुबह, 10 दोपहर और 10 शाम में दे देंगे। जस्टिशिया 30 पोटेंसी में, नेट्रोम्यूर 30 पोटेंसी में, आप इन दोनों को मिलाकर इन अद्वियात के साथ यानी कैम्फर और ओसिमम कैन जो आप पहले से दे रहे हैं उसके साथ इसको भी ऐड कर लेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला देखेंगे कि नज़ला ज़ुकाम खांसी फ्लू बुखार और जो ये बार बार जो सर्दी लगने की वजह से बुखार हो रहा है और नाक बह रहा है, छींकें आ रही हैं और बहुत ज़्यादा कफ़ है, ड्राई कफ़ है या बलगमी खांसी है, दोनों में आप ये मेडिसिन दे सकते हैं, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। अगर सिर्फ किसी एलर्जी की वजह से नज़ला और ज़ुकाम हो गया, नाक बह रहा है, बहुत सारे लोगों को परफ्यूम से एलर्जी होती है, खुशबू से या मिट्टी से, डस्ट से या किसी भी वजह से एलर्जी की वजह से अगर नज़ला हो गया है और नाक बह रहा है जिसे हम एलर्जिक नज़ला ज़ुकाम कहते हैं, तो फिर आप उसको पोथोस 30 पोटेंसी में और सल्फ़र 30 पोटेंसी में, इन दोनों को आपस में मिला के दिन में 3 दफ़ा 10 कतरे सुबह, 10 दोपहर और 10 शाम में देंगे आप। ये आप नोट कर लीजिए। अगर किसी एलर्जी की वजह से नज़ला और ज़ुकाम हुआ है तो फिर पोथोस 30 पोटेंसी में और सल्फ़र 30 पोटेंसी में, इन दोनों को आपस में मिला के 10 कतरे सुबह, 10 दोपहर और 10 शाम में दे देंगे। और इसी तरह अगर किसी भी वजह से नज़ला ज़ुकाम नहीं है, किसी एलर्जी की वजह से छींकें आ रही हैं बार बार और सारा दिन हो गया छींकें लेते हुए और मरीज़ का छींकों का जो दौरानी है वो बढ़ता जा रहा है, कम नहीं हो रहा, थोड़ी सी भी नाक के अंदर से सांस लेने के लिए
जब हवा गुजरती है तो छींकें शुरू हो जाती हैं। तो उस सूरत में सबाडीला और एलियम सीपा ये 30-30 पोटेंसी में आप दोनों को मिला के 10 कतरे सुबह, 10 दोपहर और 10 शाम में आप दे सकते हैं। आज मैंने आपको 3 बल्कि 4 किस्म की अद्वियात बताई हैं। मदर टिंचर में बताया है नज़ला ज़ुकाम सर्दी लग जाने की वजह से अगर हो तो कैम्फर मदर टिंचर 10 कतरे सुबह, 10 दोपहर, 10 शाम में दे सकते हैं। और अगर इसके साथ नज़ला ज़ुकाम के साथ खांसी भी आ रही है मरीज़ को तो फिर ओसिमम कैन भी आप इसमें दे सकते हैं, जिसमें नाक के बहने के साथ साथ मरीज़ को खांसी भी है तो फिर ओसिमम कैन मदर टिंचर 10 कतरे सुबह, 10 दोपहर और 10 शाम में दे सकते हैं। और अगर मरीज़ को बुखार भी है, खांसी भी है, नज़ला भी है, ज़ुकाम भी है, छींकें भी आ रही हैं तो फिर जस्टेशिया 30 पोटेंसी में और नेट्रम म्यूर 30 पोटेंसी में इन दोनों को आपस में मिला के 10 कतरे सुबह, दोपहर और शाम ये भी आप कैम्फर और ओसिमम कैन के साथ ऐड कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ का ख्याल रखना है, जब कैम्फर और ओसिमम कैन आप मरीज़ को दे लें उसके 10 मिनट बाद जस्टिशिया और नेट्रम म्यूर 30-30 पोटेंसी में आपस में मिला के 10 कतरे देने हैं आपने, फ़ौरन नहीं देनी। 10 से 15 मिनट बाद आप ये 30 पोटेंसी वाली मेडिसिन भी दे सकते हैं। उसके साथ मैंने आपको बताया कि अगर किसी भी वजह से एलर्जी ये हुई है और एलर्जी की वजह से नज़ला ज़ुकाम है, नाक में किसी भी चीज़ से एलर्जी हो गई है आपको और उस वजह से छींकें आ रही हैं, नज़ला ज़ुकाम हो गया है तो फिर आप पोथोस और सल्फ़र दे सकते हैं मरीज़ को 30 पोटेंसी में। इन दोनों को आपस में मिला के 10 कतरे सुबह, 10 दोपहर और 10 शाम में दे सकते हैं। इसी तरह अगर नज़ला ज़ुकाम नहीं है और एलर्जी की वजह से सिर्फ छींकें आ रही हैं और बड़ी शिद्दत से आ रही हैं और काफ़ी टाइम से आ रही हैं, रुक नहीं रही, ख़त्म नहीं हो रही और बार बार आ रही हैं तो फिर आप उसमें सबाडीला और एलियम सीपा इन दोनों को आपस में मिला के 30-30 पोटेंसी में ये दोनों लेनी है। सबाडीला और एलियम सीपा 30-30 पोटेंसी में लेकर आप इन दोनों को आपस में मिला के 10 कतरे सुबह, 10 दोपहर और 10 कतरे रात को दे सकते हैं, सिर्फ जो है छींकों के लिए। तो यही आपसे आज गुजारिशात करनी थी। उम्मीद है आपको आज का प्रोग्राम अच्छा लगा होगा। बहुत सारी दुआओं के साथ मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर आपसे इजाज़त चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम।